खराश को कम करता है। यह एलर्जी से होने वाली खांसी को कम करता है और खांसी में राहत देता है। रात की खांसी में आराम देता है, सांस लेने में आसानी करते हैं। दोस्तों, अगर इनके इंडिविजुअल यूज की हम बात करें, अलग अलग सिरप क्या क्या काम करते हैं, तो ये कोरेक्स डीएक्स जो सिरप है, यह तेज और लगातार सूखी खांसी में बहुत प्रभावी होता है। जेडेक्स सिरप जो है, यह एलर्जी और ड्राई कफ दोनों के लिए इस्तेमाल